અસલામ વાલેકુમ, કેમ છો, સત શ્રી અકાલ, કેડો હાલ હે, કસો કાય, નમસ્તે એન્ડ વેલકમ ટુ વિવો વી 17 પ્રો પ્રેઝન્ટ્સ બિગ બોસ સીઝન 13 કા રિવ્યુ વિથ મી આમિર અંસારી. ક્યા હુઆ, હમ લોગ પૂરા હફતા જો બેઠ કે યહાં રાત કો ભાષણ દેતે હૈ, વો સબ બે મતલબ હૈ, બે મુનિયાદ હૈ, હાં, મતલબ હમ લોગ જો બોલતે હૈ, વો સબ બકવાસ હૈ, હૈ ના, આજ પતા ચલ ગયા, ક્યા હુઆ વીકેન્ડ કે વાર પે, જો હમ લોગ પૂરે હફતે બતાતે હૈ, દિસ ઇઝ એન એનાલિસિસ ઓફ ધ શો, શો મે ક્યા ચલ રહા હૈ, કોન દિખ રહા હૈ, કોન નહી દિખ રહા હૈ, કેસરી કે બારે મે કુછ બોલ દો, તો ઉસકે ફેન્સ બોલતે હૈ, અરે કેસરી તો બિહાર કા સુપરસ્ટાર હૈ, કેસરી યે હૈ, કેસરી વો હૈ, ભાઈ કેસરી શો મે કુછ કર હી નહી રહા હૈ, માહિરા કે બારે મે બોલ દો, તો માહિરા અચ્છી હૈ, શુક્લા એગ્રેસિવ હૈ, યે વો, પારસ કે બારે મે બોલો, તો બોલતે પારસ ફેર ખેલ રહા હૈ, પારસ તો એસા ને ફલાના ને ઢિમકા, ક્યા હુઆ આજ કે આજ કે એપિસોડ મેં ક્યા હુઆ, અરહાન કો કુછ બોલ દો, અરે અરહાન કો કૈસે બોલ દિયા તુમને, દેખો ગાઈઝ, જો હો રહા હૈ ઇસ ઘર મેં વોહી હમ બોલેંગે યહાં પર, યહાં પર ખેસરી ઝૂઠ મૂઠ કા બહાર શો દેખા નહીં ઉસને, અંદર આકે વો ઓપિનિયન્સ ફોર્મ કર રહા હૈ, લોગો કો બતા રહા હૈ કે બહાર યે ચલ રહા હૈ, વો ચલ રહા હૈ, સલમાન ભાઈ ને ક્વિઝ રખા હૈ, ઉસકો યે ભી નહીં પતા કે પહેલે હફતે મેં ક્વીન કોન થી, ડોક્ટર વાલે ટાસ્ક મેં સંચાલક કોન થા, તો કોન સા શો દેખ કર રહા હૈ ખેસરી બહાર સે, કેસરી ઇસ શો મે બિગ બોસ મે દિખી ને રહા હૈ, ના કે બરાબર દિખ રહા હૈ વો, તહસીમ પુનાવાલા ચલા ગયા, કેસરી અગલા નંબર હો સકતા હૈ, ધેર ઇઝ હાર્ડલી એની વિઝિબિલિટી ઓફ કેસરી, નંબર 1, નંબર 2, ભાવ કો છોડ કે બહાર કિસી કી ઓકાત નહીં, કિસી કો કુછ કરને કે લિયે યા ફિર કિસી કો દિખાને કે લિયે, પારસ છાબડા જો યો છાબડીગીરી કરતે રહેતા હૈ હમેશા, કે સિદ્ધાર્થ શુક્લા બહાર આજા, તેરે કો દેખ લુંગા, યે કર લુંગા, વો કર લુંગા, સલમાન ખાન ને સીધા બોલા, બહાર આકે ક્યા કર લોગે મેરા ભાઈ, ક્યા દેખ લોગે, કિસકો ક્યા દિખા દોગે, બાહુ કો છોડ કે કિસી કો કુછ નહીં હૈ હૈસિયત, કિસી કો સેટ કરને કે લિયે, કભી ઝગડા હુઆ હૈ તુમ્હારા, બહાર આઓગે ના, ઘુસ જાયેગા તુમ મે, બહોત બઢિયા, ક્યોંકિ ગાઈઝ એસે ખોખલે વાદે, ખોખલે દાવા કરના સિર્ફ પારસ છાબડી કે કર સકતા હૈ, એન્ડ અરહાન તુમ તો બોલ રહે થે ભાઈ, તુમ શુક્લા કો 10 સાલ સે જાનતે હો, હા, સલમાન ખાન ને જબ પૂછો તબ તો તુમ્હારે મુંહ મે કૌવા બિરયાની કી હડિયાં અટક ચુકી હોગી, હૈ ના, બોલતા હા 10 સાલ પહેલે મિલા થા, ઓર તું મેરે ઘર પે આયા થા, ક્યું, હવા ટાઈટ હો ગઈ યહાં પર, અબ મુંહ સે બાતે નહીં નિકલ રહી, માહિરા શર્મા કહાં ગયે વો ફેમિનિસ્ટ લડકિયાં, ટોક્સિક મેલ, ટોક્સિક મેસ્ક્યુલિનિટી, યે ફલાના ઢિમકા, કમ આઉટ ઓફ યોર શેલ, તુમ લોગોને જો શેલ બનાયા હુઆ હૈ અપની દુનિયા સે અલગ દિખના, અલગ બાતે કરના, યુ નો બીંગ સો સ્ટાઇલિશ, યે વો, એ સબ બહાર આ જાઓ, ઇસસે જમીન પર આવો, જો હો રહા થા શો મે સબકો પતા હૈ કે સિદ્ધાર્થ શુક્લા ડિડ નોટ ડૂ એની વાયલેન્સ એન્ડ અગ્રેશન અગેન્સ્ટ માહિરા શર્મા, સબકો પતા થા, સલમાન ખાન ને આજે કહા કે હમને ફૂટેજ બાર બાર દેખા, લગાતાર દેખા, સિદ્ધાર્થ શુક્લા સિર્ફ ઓર સિર્ફ બોરી ખીચ રહા થા, ઉસને માહિરા શર્મા પે ઓફેન્સિવ અટેક નહીં કિયા, હી વોઝ નોટ બીંગ અગ્રેસિવ, તો ક્યા તુમ લોગ ઓર મેં કોઈ અલગ બિગ બોસ દેખ રહે બેઠ કે, નહીં ના, જો હમ લોગ બેઠ કે યહાં પે ભાષણ દેતે હૈ, મુજે બાકી લોગો કા નહીં પતા, જો હોતા હૈ ઉસી કે હિસાબ સે દેખતે, કોઈ યહાં પે શુક્લા કે અગેન્સ્ટ બાયસનેસ નહીં હૈ, શુક્લા કે મેરે કો બિરયાની નહીં ભેજતા રાત કો ખાને કે લિયે, શુક્લા કે મેરા દોસ્ત નહીં હૈ, મેં શુક્લા કો જાનતા ભી નહીં થા ઇસ શો મેં આને સે પહેલે, શો મેં જો દેખ રહા હું વો મેં રાત કો આપકો આકે બતાતા હું, મુજકો જો સહી લગતા હૈ વો મેં આપકો આકે બતાતા હું, સલમાન ખાન ને ભી આજ જો મેને યે 5 દિનો મેં ભાષણ દિયા હૈ, વો સેમ ચીઝ હૈ, સલમાન ખાન હેઝ કમ ઓન ટોલ્ડ ઓન ધ સ્ટેજ, શહનાઝ ગિલ ફેક હૈ, જો મેને પહેલે દિન બોલા થા સબ લોગો ને મેરે કો બતાયો યે કૈસે જજ કર સકતા હૈ, શહનાઝ ગિલ ફેક કૈસે હો સકતી હૈ, કિતને તો મુજે મેસેજીસ આ રહે થે પંજાબી મેં કે શહનાઝ ગિલ સહી હૈ, તું જાકે દેખ ઉસકા, હિમાંશી કા યુટ્યુબ મેરે પાસ ભી હૈ, યુટ્યુબ આપ લોગો કે પાસ ભી હૈ, મેં ભી પૂરા કોન્ટ્રોવર્સી દેખ કર બેઠા હું, સલમાન ખાન ને ખુદ ક્લિયર કર દિયા કે અગર કિસી બંદી કા ગાના આ રહા હૈ તો તુમ કોણ હોતે હો ઉસ પે કમેન્ટ કરને વાલા, પૂરા વન સાઇડ કોન્ટ્રોવર્સી થી, યે શહનાઝ ગિલ જો શરાફત કા ચોલા પહેન કે રખા હૈ ઇસને, હા, સબ નાટક નોટંકી, આજ સ્ટેજ પે ઉસસે રોયા ભી નહીં જા રહા થા, રો રહી થી, હંસ રહી થી, સલમાન ખાન ને પૂરા સમજ લિયા, લેકિન લેટ ઓફ કિયા, જ્યાદા કુછ બોલા નહીં ઉસકો, ક્યોંકિ ઓબ્વિયસલી શહનાઝ કે લિયે ભાઈ કે દિલ મેં એક થોડા સોફ્ટ કોર્નર હૈ, ઇસલિયે છોડ દિયા, પૂરા કા પૂરા નોટંકી, પારસ છાબડા કી નોટંકી સામને આ ગઈ, માહિરા શર્મા કો તો ઇતના નોટંકી સામને આયા કે માહિરા શર્મા બોલતી હૈ અગર સર એસા હોગા ના તો મેં અગલી બાર ઉસસે બાત ભી નહીં કરૂંગી, શુક્લા મહાન દિખના ચાહિયે, સલમાન ખાન ને એસી નોટંકી હૈ ના અપને 30 સાલ કે કરિયર મેં કમ સે કમ 1000 બાર દેખી હોગી, સલમાન ખાન ને બોલા દેખો એ સબ મેરે સામને મત કરો, ઇતના નાટક પિંપલ કા, ઓહો હો હો, ઓસમ એક્ટ, પારસ કી બજી, શહનાઝ ગિલ કી બજાય, માહિરા કી બજાય, સબ કી, અરહાન કી બજાય, એન્ડ ગાઈઝ પૂનાવાલા, ક્યા માસ્ટર, તુમ તો શો જીતને વાલે થે, હે ના, તુમ તો ગાઈઝ શુક્લા કો બડી બડી રાગ દે રહે થે, અસીમ કો બોલ રહે હો પેન મેં સુસુ કર દિયા હૈ, ચડ્ડી પહેન કે ચડ્ડી કા મોડલ હૈ તું, ક્યા હૈ બે, હા, અભી ચલ બહાર આજા,
बाहर आके भाषण देना है। वो मैं तो गेम जीत के जाऊंगा, ये पूना वाले की बजा दी गाइस। पूना वाला गॉड ब्लडी एलिमिनेटेड टुडे, बहुत बेहतरीन हुआ जो भी हुआ ये गाइस। शो में आज तुम लोग ने देखा ऑल द रश्मि देसाई फैंस बरा द मोमो फैंस। हाँ रश्मि देसाई का नया नाम रखा है, मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे मैसेज किया था फ्लश्मि देसाई। सीरियसली आज रश्मि देसाई दिखी, कितना दिखी, कितने मिनट का फुटेज दिखा रश्मि देसाई का तुम लोगों को? जीरो इल्ले पुल्ले, कितना मिनट नहीं, क्यों? क्योंकि शुक्ला वहां जाके बैठा था, शुक्ला नहीं तो रश्मि देसाई नहीं, समझ में आया तुम लोगों को? रश्मि देसाई का ओनली वन पॉइंट एजेंडा है, वो है शुक्ला। एंड गाइस इतना तो बात क्लियर हो गई कि सब लोग घर में यार टारगेट करते हैं सिद्धार्थ शुक्ला को। सिद्धार्थ शुक्ला इज द स्पाइन ऑफ बिग बॉस, ही इज द अल्टीमेट विनर ऑफ बिग बॉस। इनडायरेक्टली सलमान खान ने कह के गया स्पाइन यानी कि रीढ़ की हड्डी, रीढ़ की हड्डी टूट गई तो तुम अपाहिज हो। ही इज द मैन, उससे भिड़ कर, उससे बात कर, उससे फुटेज लेकर तुम सब लोग आज बिग बॉस के घर में जीवित हो। इनडायरेक्टली सिद्धार्थ शुक्ला इज रूलिंग द शो। अब शांति हो गई, अब कहाँ गए वो लोग जो बोलते हैं कि तू शुक्ला का पीआर है? भाई यहाँ पे कोई किसी का पीआर नहीं है, मैं तो बिग बॉस के रिव्यूज भी नहीं करता, डूइंग जस्ट फॉर सलमान खान, शो गेटिंग इंटरेस्टिंग। पूरे दिन में देखते हो बाकी लोग 15-20 वीडियो बना देते हैं, ये होने वाला, मैं सिर्फ रात को अपना 10-15 मिनट आप लोगों को देता हूँ कि आप लोग इतना प्यार दे रहे हो मेरे को, दैट्स इट। आई एम नॉट गोना बी बायस्ड ऑन एनीवन इन दिस शो, ओके? जो होता है वो होता है। चलिए आज का एपिसोड शुरू करते हैं जो कि काफी इंटरेस्टिंग था एंड काफी हिलेरियस था। फ्रेंड्स आज के एपिसोड की शुरुआत कि मैं करने से पहले कुछ चीज बोलना चाहूंगा आज के नौजवान लोगों को। मुझे पता है मैं कोई बोलने वाला नहीं हूं, लेकिन जितने लोग मेरी सुनते हो प्लीज ध्यान दीजिएगा। ट्यूशन चले गए, फुटबॉल खेल लिया, पढ़ाई कर ली, बहुत थक गए। अरे गर्लफ्रेंड से मिलकर आ गए, अरे तो डिनर पे गया था, बहुत थक गए। अरे यार दो बिजनेस डील्स क्रैक कर ली, अरे आज तो है ना यहाँ से वहां ट्रेन में चला गया, बहुत थक गए। ये आदमी राधे की शूटिंग करके मुंबई में दुबई जाके दबंग कॉन्सर्ट की रिहर्सल्स करके पूरा का पूरा 2.5 घंटे के शॉर्ट स्टेज पर डांस करके फ्लाइट पकड़ के वापस उसी दिन आके शाम को दोपहर में 3:30 बजे बिग बॉस के सेट्स पर जाकर पूरा का पूरा बिग बॉस का शूट करके आज का एपिसोड कल का एपिसोड, इसको क्या बोलोगे मेरा भाई? डेडिकेशन बोलेंगे मेरा भाई। जितने लोग सलमान खान के हेटर थे, सलमान खान के बारे में ये बोलता है हमेशा, वो करते रहता सलमान खान की, क्यों नहीं करूं भाई? वो बंदा मेहनत कर रहा है, ही इज डेडिकेटिंग, ही इज सो हार्ड वर्किंग, तो क्यों तारीफ नहीं करूं मेरे भाई? जहां तारीफ होनी चाहिए वहां तारीफ होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, बोलो। तो गाइस सलमान खान आज आए शो में होस्ट करने के लिए, तुमसे मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है। ब्राउन पैंट्स, ब्राउन शर्ट एंड ब्लू कलर का जो सूट पहना था उन्होंने, काफी हॉट लग रहा था सलमान भाई। एंड गाइस उन्होंने कहा कि ये सीजन टेढ़ा है एंड टेढ़ेपन में बहुत सारा छल कपट देखने को मिला। एंड गाइस बहुत सारा पटक भी देखने के लिए मिला। मोमोज को पूछा घर में क्या करने आई हो, मारने के लिए आई हो, मरवाने के लिए आई हो? लिटरली मेरे मुंह से हंसी ऐसे फूट के बाहर आ गई। सलमान खान ने अपने आप को करेक्ट किया कि किसी और को मारने के लिए हो। हाँ हिंदुस्तान के लोग पागल हो रहे हैं कि शुक्ला और यू नो माहिरा के बीच में क्या ड्रामा हो रहा है, कौन सही है क्या नहीं। फिर पाप की पोटली का टास्क आया। पाप की पोटली के टास्क में पूरे 5 दिन मोमो बाहर गई थी मोमोज की होम डिलीवरी करने के लिए, देवोलीना भट्टाचार्य पोटी लेने गई थी, और इन लोगों को क्या हक दिया, किसी ने क्या हक अधिकार दिया? सबसे पहली बात तो भाई देवोलीना भट्टाचार्य जी तुमको क्या लग रहा था, तुम आज बहुत कूल लग रही थी, बच जाओगी। मेरे हाथों से तो नहीं बच सकती, बाल जैसे कि मैगी नूडल्स और शक्ति कपूर के पजामा पहन के और कान में एक 15 किलो का बाली, एक 20 किलो का बाली और दिमाग से खाली, दे बोली ना भट्टाचार्य जी, व्हाट वाज यू थिंकिंग मैन? सीरियसली मैगजीन में जो फैशन पुलिस आर्टिकल रहती है पिंक विला में, तुम्हारे पे कम से कम मैं 1.5 पेज का आर्टिकल लिख के दे सकता हूँ उनको, और भी फ्री लांस में, इतना हॉट हॉट बिकेगा आर्टिकल। दिस वाज फैशन डिजास्टर बाय देवोलीना भट्टाचार्य जी। तो गाइस अब पाप की पोटली भरनी है सब आदमी लोगों की, एंड किसकी पोटली में ज्यादा पाप आया देखने रहता है। पारस ने शुक्ला को दिया एंड आरती ने कहा माहिरा को कि माहिरा ने मैं कैप्टन होने के बावजूद भी मुझसे कहा कि मैं काम नहीं करूंगी, तुझे जो करना है तू कर ले। मोमो बोलती है मैं पाप का घड़ा देना चाहती हूँ शुक्ला को। कौवा बिरयानी भाई तुम कौन, मैं मेरे को आज कमेंट सेक्शन में बताना कि कौवा बिरयानी ने कौन से एड्स किए हैं, कौन से असाइनमेंट्स किए भाई, इसको मॉडल कौन बोलता है? हाँ मैयत और मॉडल में फर्क होता है, मैयत में लोग ऐसे जाते हैं मॉडलिंग करने के लिए नहीं जाते, ये कौन से गांव का मॉडल है रे भाई? हाँ उसको शुक्ला को धमकी दे रहा बाहर जाके दिखा दूंगा, मैंने कल ही बोला था बोल बच्चन
ये सब चलते रहता है बाहर, कोई कुछ मजे लेने के लिए किसी में दम नहीं है। एंड सलमान खान ने सबसे बड़ी बात ये बोली कि महाराष्ट्र पुलिस के बहुत सारे लोग, उनकी वाइफ, उनके बेटे बिग बॉस सीजन 13 देख रहे हैं। अगर तुम लोगों ने घर में कुछ भी किया नहीं, कुछ भी पंगा किया घर में, तो सीधा पुलिस लेके जाएगी। हाँ, कलर्स और एंडर मॉल की तुम जिम्मेदारी हो, लेकिन वो सिर्फ तुमको बिड़ा देंगे। अगर घर में तुम कुछ भी करते हो तो इसके पूरे के पूरे जिम्मेदार तुम लोग होंगे। वेल फ्रेंड्स, यहाँ पर ऑब्वियसली कार्य आगे बढ़ता है एंड असीम ये कहता है कि हमेशा सिद्धार्थ को टारगेट करती है माहिरा। एंड गाइज, यहाँ पर असीम माहिरा से कहता है कि टेक इट इजी। देखो गाइज, अगर तुम कोई गलती करती हो तो सुनने का क्षमता भी रखो। माहिरा शर्मा को लगता है कि शी इज परफेक्ट, शी इज द इटर्नल क्वीन, शी इज द क्वीन ऑफ पिंपल्स, पिंपल रानी है वो। एंड असीम के बात को बोलती है, मुझे मत सिखाओ ज्यादा मत बोलने का, मतलब उसको कोई बोल नहीं सकता, पार उसे घसीट सकता है, कुचक सकता है, पुचक सकता है, लेकिन बाकी लोगों की कोई हैसियत नहीं है उसको बोलने के लिए। कांटे लगा भी माहिरा को देती है। एंड गाइज, यहाँ पर फुल ड्रामा होता है एंड भाऊ बोलता है, देख भाई मैं तेरे को एक ही बात समझाना चाहता हूँ, अगली बार कभी लड़के लड़कों में झगड़ा हुआ तो तुम बीच में जाके लड़की को नहीं आने का बीच में सीधा ही बताते हैं। एंड गाइज, पारस यहाँ पर जाके, देखो भाई मैं कुछ बोलना चाहता हूँ, आई एम वेरी फक्ड अप, वेरी ऑफेंडेड बाय दिस स्टेटमेंट। एंड मुझे पता नहीं आज के जमाने में जो लड़कियां हैं जो फेमिनिज्म एंड वुमन का कार्ड लेकर घूमती है, आप क्या किसी मर्द को, किसी पुरुष को आपको झंड बोलने को दोगी या नहीं? हाँ या ना में जवाब देना मेरे को। अगर कोई लड़का आपको झंड बोलता है तो क्या झंड गाली नहीं है? क्या झंड बोलना अपराध नहीं है? शहनाज को पारा छावड़ा बोलता है, क्या झंड करके आ गई तू? जब शहना ये सब सुनने के केपेबल है तो व्हाट्स द प्रॉब्लम विथ हिमांशु खुराना मैन? हाँ, झंड से तो गंदा तुमको कुछ बोला नहीं होगा उसने। जब तुम एक लड़के से झंड सुन रही हो, पारा शहनाज को फुल ऑन चिल्लाता है कि तो हमारी साइड होकर तू माहिरा के पाप की पोटली में वो डालकर आ गई। हाँ, माहिरा की पाप की पोटली जो है सबसे भारी हो जाती है। सलमान खान वापस से स्टेज पर आ जाते हैं। सबसे बड़ी बात है गाइस, मैं भी आप लोगों को बोलने वाला था गाइस, बिग बॉस सीजन 13 सिर्फ और सिर्फ इंडिया में नहीं बल्कि पूरे विश्व भर में लोग इसे देख रहे हैं, स्पेशली दुबई में, मिडिल ईस्ट में। तो मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, मैक्सिमम सब्सक्राइबर्स फ्रॉम दुबई, अबू धाबी, कतर, सऊदी, UAE, बहुत सारे अपने सब्सक्राइबर्स वहां से है, जो स्पेशल जिनकी रिक्वेस्ट में पूरा शो वापस रिपीट करता हूं उनके लिए, क्योंकि वहां वो लोग सब नहीं देख सकते। एंड गाइस, वहां पर सलमान भाई जब वहां गए थे तब दुबई में बहुत लोगों ने उनसे कहा कि वो बिग बॉस को काफी एंजॉय कर रहे हैं, बिग बॉस उनको काफी पसंद आ रहा है। लेकिन गाइज, यहां पर सलमान खान कहते हैं कि माहिरा तुम पापी हो, आपके साथ क्या हो रहा है कि आपकी पाप की पोटली इतनी भरती जा रही है? आपको माइक की जरूरत नहीं है, टीवी पे लोगों के स्पीकर फट चुके हैं। डॉली बिंद्रा के बाद अगर कोई कंटेस्टेंट है जिसने इतना चिल्लाए बिग बॉस में, वो आप हो। लेकिन एक बात अच्छी है कि जितने भी लोग आपके वजह से टीवी जिनके फट चुके हैं, स्पीकर रिपेयर करने वालों का बिजनेस है वो काफी अच्छा हो गया है। फिर गाइज, सलमान भाई ने बोला गाने के लिए, सुख भरे दिन बीते रहे भैया, किसको बोला गाने के लिए? रश्मि देसाई को। वो भी एक बार वो दिखी आई, उसके बाद वो दिखी भी नहीं। लेकिन गाइस, खेसरी बोलता अंदर भूकंप आ गया है, सलमान भाई क्विज लेते हैं, उसके फुल मजे ले लेते हैं। खेसरी तुम बाहर अंदर आके सब बाहर की गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हो। हाँ, पारस बोलता है कि मुझे फ्रीडम चाहिए शुक्ला को मारने के लिए। सलमान भाई बोलते क्या फ्रीडम चाहिए? हाँ, और ये भाई ये क्या हो गया? मैं भी बात करता हूँ, थूक सलाइवा इज कंपल्सरी, सलाइवा मुंह में निकलता है। सिद्धार्थ को क्या बोलता है पारस? बोलता है कि सिद्धार्थ से मैं बात करता हूँ तो 15-15 किलो थूक उसके जवानों पर रहता है। हाँ, मुझे भी फ्रीडम चाहिए मारने के। सलमान खान ने फुल उसकी हेकड़ी निकाल दी के देख बेटा, सबसे पहली बात तो तू, तेरी जो उंगली टूटी थी ना, ये वो शुक्ला के वजह से नहीं टूटी थी। पारस बोलता हाँ, शुक्ला की वजह से टूटी थी, मैंने देखा था। सलमान खान बोलते अच्छा, बहुत अग्रेसिव हो रहे हो, बाहर आने के बाद देखते हैं। हाँ, तुम्हार तुम्हारी औकात सिर्फ एक ही आदमी दिखा सकता है तुमको, वो हिंदुस्तानी भाव। मस्त बोलता है सलमान खान, बोलता है मैंने पूरा का पूरा फुटेज देखा है, जो ये गोनी वाला टास्क हुआ था, यानी बोरी वाला टास्क हुआ था, उसमें तुम्हारा हाथ नहीं टूटा है। उससे आधे घंटे पहले तुम डब्बा पकड़ने के लिए गए थे, उसमें तुम्हारा हाथ टूटा, फिर भी पारस भिड़ता है। देखो गाइस, सलमान खान से भिड़न करके कोई मतलब नहीं है, कुछ नहीं होने वाला। तुम अगर एक बार सलमान खान के बैड बुक्स में आ गए, देन इट इज ओवर, गेम कंप्लीट। लेकिन गाइस, यहाँ पर सलमान खान बोलते हैं शुक्ला एग्रेसिव नहीं है, ज्यादा एग्रेसिव फिलहाल कभी कभी हो जाता है, लेकिन वो जो कर रहा था वो कार्य के लिए कर रहा था। लेकिन अगली बार शुक्ला जी आप थोड़ा कम एग्रेसिव हो। शुक्ला माहिरा के बारे में सब कुछ एक्सप्लेन करता है कि कहता है कि मैंने उसे धक्का नहीं मारा। समझ में आया? सलमान खान ने भी आज शो देख के बोला कि शुक्ला ने माहिरा को धक्का नहीं मारा था एंड माहिरा से वो गोनी खींचने गए थे इसलिए वो गिर गए। एंड गाइस, यहाँ पर सब लोग कहते हैं कि वो ज्यादा एग्रेसिव नहीं है। माहिरा बोलती है अपना वर्जन कि मैं गिर गई, मेरे को ब्लैकआउट हो गया सर पे, मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार गाली दी है। तूने अपनी जिंदगी में पहली बार गाली दी है, किसको मालूम, कौन देखने गया? हाँ, मेरे को तो नहीं लगता तूने जिंदगी में पहली बार गाली दी है। पिंपल देख के मुंह में गाली तो दिया होगा आईने में, है ना, पिंपल को देख के तो गाली दिया होगा। लेकिन गाइस, यहाँ पे माहिरा जो बोलती है, सलमान भाई बोलती है जरा केयरफुल रहो,
तुमने बोरी क्यों नहीं छोड़ दी? मायरा बोलती, मैं क्यों बोरी छोड़ू, आई एम अ गर्ल, इज अ मैन। तुम गर्ल हो, सिद्धार्थ शुक्ला मैन है, तुम वुमन नहीं हो, तुम अभी अपने आप को बच्ची समझती हो। वाह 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 पिंपल रानी, वाह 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 वाह। सलमान खान ने खूब चिल्लाया वहां पे। सलमान खान ने बोला, देखो वो अग्रेसिव नहीं था, वो गेम खेल रहा है। व्हाई आर यू टारगेटिंग शुक्ला? असीम तुम बताओ। असीम बोला, यस सर, इस घर में बहुत लोग शुक्ला को टारगेट कर रहे, रश्मि देसाई को भी। मेरा नाम मत लेना तू, मैं किसी के बाप का नहीं खाती हूँ, अगर तू मुझे बोलेगा तो मैं तो समझ में आऊंगी। क्या भाई, क्यों इतने एग्रेशन? रश्मि देसाई, मोमो की गाड़ी बाहर बराबर नहीं चल रही, कुछ कस्टमर्स भेज दो मोमो खाने के लिए, इतना क्या एग्रेशन है? अगले सैटरडे में लिखत में देता हूँ, रश्मि देसाई की क्लास ली जाएगी। ये हफ्ते सलमान खान ने उनके तेवर देख लिए हैं, कुछ बोला नहीं भाई ने, लेकिन अगले हफ्ते नेक्स्ट सैटरडे यहीं पे मिलेंगे हम लोग, रश्मि देसाई की क्लास लगने वाली है। एंड गाइस, यहाँ पर रश्मि देसाई के साथ झगड़ा हो जाता है, एंड सलमान भाई अरहान को पूछते, भाई कितने बार मिले तुम शुक्ला से? अरहान बोलते हैं, 10 साल पहले मिला था शुक्ला से। सलमान खान कुछ भाव भी नहीं देता है, वो क्या बोलता है, कौवा भी उसको साइड में कर देता है। एंड गाइस, यहाँ पर शहनाज भी बोलते हैं कि शुक्ला को ये लोग कभी ना कभी टारगेट करते हैं, लेकिन गाइस सलमान खान बोलते हैं शुक्ला इज रनिंग द शो, वो उनकी बैकबोन है, वो ज्यादा चिल्लाता है, लेकिन ही इज रनिंग द शो। ओके, मायरा कहती है, अगर शुक्ला महान है तो मैं अगली बार उसमें नहीं जाऊंगी। भाई बोलते हैं, ये सब ड्रामा है ना, मेरे सामने मत करना, समझ में आया? अगर मैं समझा रहा हूँ तो समझो, तो ठीक है, नहीं समझ में आया तो तुम लोग भाड़ में जाओ। एंड पारस भाई पूछते हैं कि क्या रे पारस, तुमको बहुत अग्रेशन आ रहा है? घर के बाहर सिर्फ एक ही है जो किसी को सेट कर सकता है, वो है भाव। एंड पारस, तेरी लड़ाई हुई है क्या बाहर किसी के साथ? भाव खार डंडा, खार डंडा थोड़ा रफ एरिया है मुंबई में, रफ मतलब लोग काफी दिल से अच्छे हैं, लेकिन अगर तुमने उंगली की तो भाई तुम्हारे बजाने में नंबर वन है। भाव इज फ्रॉम देयर, एंड भाव ऐसा यूट्यूबर है जो सिर्फ गाली देता था, अंदर जाके भाव ने एक हफ्ते से गाली नहीं दी, कितनी बड़ी बात। भाव बोलता है, मैं इज्जत करता हूँ, लड़कियों के सामने गाली नहीं देता हूँ, कितनी अच्छी बात बोली। सलमान खान ने भी उनको काफी अपलोड किया। फिर गाइज आए इसमें, वी विल रॉक यू, गुलाटी गौतम सिटी से, गौतम गुलाटी वन ऑफ द वेरी फेवरेट कंटेस्टेंट्स ऑफ बिग बॉस, यू नो विनर भी रह चुके हैं। गौतम गुलाटी को देख के शहनाज, गौतम गुलाटी गौतमे गौतम गुलाटी को गौतमे। सलमान खान बोलता है, क्या हुआ पारस को भूल गई? सलमान खान ने फुल फिरकी लिए, लोग की मजे ले लिए। गुलाटी बोलता है कि शुक्ला एंड शहनाज, व्हाई डोंट यू पैच अप विद ईच अदर, तुम लोगों को लोग देखना पसंद करते हैं, प्लीज पैच अप हो तुम लोग। एंड यू नो शुक्ला बोलता है कि मैं वहां गया था मैं वहां पे, लेकिन शहनाज जो है वो कभी ना कभी यूटर्न ले लेते, जो मुझे पसंद नहीं आता। शुक्ला बोलता है, मुझे अगेंस्ट कुछ भी नहीं है। शहनाज बोलती है यहाँ पे, शहनाज को सुनो, मैं ना शुक्ला को लेके काफी पोजेसिव हूँ। और हिमांशी बोलती है, ऐसा तो नहीं है कि मैं शुक्ला के साथ 24 घंटे बैठती हूँ, मेरे भी दोस्त है, भाव है, शिफाली है, यानी कांटा लगा है, उनसे बात करती हूँ। एंड गाइस यहाँ पर सलमान खान माहिरा को बोलते हैं, माहिरा हंसो। क्यों? माहिरा रो रही है। पारस का मुंह देखने लगा, तो फूल के मुंह पे लिखा था CHABRIKE छाबरी के लिटरली अमेजिंग, इतना फनी लग रहे थे दोनों देखकर। भाव बोलता है, ए सलमान भाई, ये ना माहिरा मेरे को बोलती लेस चोरी करने के लिए, हाँ मैं क्या इधर, भाव 20 रुपए का चोरी ढाप लिया, काफी अच्छा लगा। अब सलमान भाई चले गए, फिर से तुम लोगों ने चाटम चाटी चालू किया, माहिरा एंड पारस। लास्ट टाइम बोले थे भाई की बहुत किटकिट होती है, बोलते ऐसा मैं अपनी बेइज्जती नहीं सहन कर सकती नेशनल टीवी पे, ऐसी नौटंकी नहीं चलेगी। पारस बोलता अगली बार देखेगा तो गालियां खाएगा, मार खाएगा मेरे से। लेकिन गाइज यहाँ पर पारस कहता है कि माहिरा यू इग्नोर शुक्ला। एंड गाइज इसके बाद शहनाज रोना शुरू करती है, देवोलीना बोलती है यहाँ पे घर में क्या रोने का कॉम्पिटिशन चल रहा है। देवोलीना भट्टाचार्य जी AKA शक्ति कपूर के पैजामे, रोने का कॉम्पिटिशन चल रहा है क्या? आरती भी रो रही है, शहनाज भी रो रही है। एंड गाइज यहाँ पे सैटेलाइट शंकर, जिसकी सूरज पंचोली जी की पिक्चर जो कल लगी थिएटर्स में, वो भी आए प्रमोशन के लिए, काफी अच्छा डांस किया। शहनाज को भाई ने पूछा, क्यों रो क्यों रही हो तुम? शहनाज भाव बोलते है, बहुत चापटा लड़की है, नाटक कर रही। भाव बोलते क्या प्रॉब्लम हुआ तुम्हारे हिमांशी के बीच में? शहनाज पूरा बताती है। सलमान खान बोलता है, मैंने बाहर शो देख कर आया है, मुझे पता है, मैं देख लिया तुम्हें कॉन्ट्रोवर्सी क्या। शहनाज बोलती है, आपने देख लिया है, आपको पता है क्या? सलमान खान बोलता है, हाँ ये वन साइडेड था। ओ इसका मतलब तो हिमांशी तो शो जीत गई, यानी कि सलमान खान के सामने सलमान खान को उल्टा बोलना। पहली बार तो माफ कर दिया, अगले बार मुझे लगता नहीं माफ करेंगे। लेकिन गाइज यहाँ पर सलमान भाई फुल अभी अपने मूड में आ जाते हैं, कहते हैं कि आज कोई ना कोई आउट होने वाला है। एंड वो पहले माहिरा का नाम लेते हैं, लेकिन मजाक रहता है। एंड एंड में बोलते हैं, क्या पूना वाला शो जीतने वाले थे, क्या हुआ? गाइज तहसीन पूना वाला चला गया। आज का शो देख के क्या सीख मिली? कि शुक्ला इज ऑलवेज राइट, वो अग्रेसिव है, वो गेम खेलने के लिए अग्रेसिव हो रहा है, वो गेम में अग्रेशन होने वाला था। माहिरा शर्मा का पूरा पर्दा उखल गया है मुंह से उनके, पारस छावड़ी की छावड़ी निकल चुकी है। देखते हैं गाइस, क्योंकि अब ये थमने वाला नहीं है,
अब ये सारा का सारा अग्रेशन मंडे को निकलेगा। रश्मि देसाई विल अगेन टारगेट शुक्ला। माहिरा तो फुल जोश में टारगेट करेगी शुक्ला को। एंड गाइस शुक्ला और असीम किस तरह से इन लोगों से भिड़ते हैं, क्या भाव बीच में आते हैं नहीं आते हैं। एंड कल आने वाला है मधुरिमा टुली का नाम मालूम है क्या नोअर, मधुरिमा टुली के जो बॉयफ्रेंड है वो आने वाले हैं कल बिग बॉस में। नच बलिए के कंटेस्टेंट भी है, घुंघरू टूट के नाचते वो बंदे ने नच बलिए में सिर्फ और सिर्फ झगड़ा किया है। नच बलिए को उस बंदे ने स्प्लिट्स विला बिग बॉस बना के रख दिया था। तो जस्ट इमेजिन जब वो बंदा बिग बॉस में आएगा तो वो क्या करेगा, वो पूरा आउट कैरेक्टर फुल मारा मारी झगड़ा करने वाला है। इंतजार कीजिए कल उसकी वाइल्ड कार्ड एंट्री होने वाली। तब तक डू व्हाट एवर यू डू मैन, डोंट ट्रबल योर माता पिता एंड भारत माता। इसमें आमिर अंसारी साइनिंग ऑफ, यू गोना सी मी वेरी सून। टिल देन एज ऑलवेज से स्टे कूल मैन, गुड नाइट फ्रेंड्स।